माशाल्लाह भाई, मैंने कहा आपको ज़रा माल आने के बाद मलिर आड़त की थोड़ी विजिट भी करा दूँ। हमारे पास तकरीबन 30 से 32 दाने आए थे। अच्छा, माशाल्लाह से। अब हमारे पास तकरीबन 15 माल ये आ जाए। हाँ, और पीछे हमारे पास 8 दाने पहले बचे थे। अच्छा। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अनदर वीडियो। भाई आज हम फार्म पर हैं और फार्म पर अनलोडिंग की वीडियो आपको दिखा रहे हैं। माशाल्लाह से भाई फार्म पर अल्हम्दुलिल्लाह 16 बजे और आ गए माशाल्लाह से मेन रेंज में, तो उनकी आपको वीडियो दिखाते हैं थोड़ी। क्या हुआ? वही बंदा है। लेके आड़त पे जाना। कौन सा होने वाला आड़त बता रहा हूँ, बंदा बुला रहा हूँ। 3 घंटे भाई यूनियन की पर्ची भी है। कौन सी यूनियन? कौन लेके गया? शाहरुख और वो लेके शाहरुख साथ गया सामा के। ये आ रहा है ना, ये आ रहा है ना। कौन? ये रहा हाँ, ये तो खोल दे रहे ना। डंडी है। हेलो घास नहीं डाली। तो डाल इधर का नहीं ना इसको मोटर में हलाल तो सीधा लाना, सीधा इसको दे दो, सामा इसको दे दो, शायन को दे दो। सीधा, बिल्कुल सीधा, इस तरफ सीधा सीधा सीधा, इधर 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 आ गया। ये आराम से पकड़ के रखना ध्यान से। जी अब्दुल्ला, ले जाओ तीनों ले जाओगे। माशाल्लाह भाई, मैंने कहा आपको ज़रा माल आने के बाद मलिर आड़त की थोड़ी विजिट भी करा दूँ। अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है भाई, माल फार्म पर आ गया है माशाल्लाह से। और बाकी रश आप देख रहे हैं आपके सामने आड़त पर, और माशाल्लाह आगे तक जो है माली माल खड़ा है। ठीक है जी, सारे माली माल खड़े हैं आगे तक। आड़त माशाल्लाह से भर गई है क्योंकि माल हो गया था थोड़ा ये चेक करें जी। माशाल्लाह से माशाल्लाह, क्या बात है। और बाकी वीडियो कंटिन्यू करते हैं। अच्छा तो भाई, मैंने कहा आपको माल दिखाता चलूँ। अपना जो मेन रेंज का माल आ गया फार्म पर, अभी माल आ गया, थोड़ा सा रेस्ट कर रहा है। और ज़ुबैर कुरैशी भी खड़े हैं माशाल्लाह से भाई। और ऐसा आप खैरियत हैं? कैसा अभी माशाल्लाह मार्केट का क्या सूरत हाल है? अच्छा, माल वाल निकल रहा है माशाल्लाह हैं? अच्छा, और माल वाल निकल रहा है, माल की क्या है मंजन वगैरह? माल अभी तेज है माशाल्लाह। अच्छा, तो अपने पास जो है माशाल्लाह कितने दाने आए थे? हमारे पास तकरीबन 30 से 32 दाने आए थे। अच्छा, माशाल्लाह से। अब हमारे पास तकरीबन 15 माल ये आ जाए। हाँ, और पीछे हमारे पास 8 दाने पहले बचे थे। अच्छा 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 अच्छा। तकरीबन 20 के करीब माल और खड़ा होता है। और खड़ा है माशाल्लाह।
अच्छा नवाब तो खड़ा है भी, नवाब तो सेल नहीं हुआ, नवाब भी है। हाँ नवाब को यहाँ शिफ्ट कर दिया है क्योंकि अभी तक जगह एडजस्ट हो जाएगी ना, तो फिर इंशाल्लाह फिर नवाब को वापस अपनी जगह पे लेके आ जाएंगे। तो अभी नवाब को इधर बांध दिया और शहजादा सोल्ड हो गया, आपने लास्ट वीडियो में देखा था। बाकी अपना जो कोडू है पीछे बैठा हुआ है और जो गुलाबी है शहजादे के साथ वाला जोड़ा वो उसके बैक साइड पे बैठा हुआ है इसके पीछे, और ये अपना बरामन बैठा है पीछे, देखे जी माशाल्लाह से अपना बरामन बैठा हुआ है। और बाकी आपको मैं जो बच्चे खड़े हैं उनको दिखा दूं। माल अभी आया, मैंने आपको मुनासिब नहीं समझा उनको खड़ा करना, फुल लेट के जो है ये देखो माशाल्लाह लेट के आराम कर रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। नाव जला वाले बच्चे हैं बड़े प्यारे बेहतरीन, ये चेक करो जी माशाल्लाह से। मीट रेंज में भाई वो वाली कहानी नहीं है, 12 लाख 13 लाख 15 लाख खूबसूरती के और चीज़ के पैसे हैं माशाल्लाह से। अभी सफ़र कर कर आए और इंशाल्लाह एक आध दिन में बेहतर हो जाएंगे तो फिर इनकी जो वीडियो आपको साथ शेयर करेंगे, ठीक है जी। ये चेक करें माशाल्लाह से। बाकी ये अपने बड़े बच्चे बैठे हैं लाल के जोड़े, और ये अपना नुखरा है उसके साथ ये अपना गुलाबी है। अच्छा जी ये चेक करें जी नाव चला माशाल्लाह बच्चे की, देखें स्क्रीन पे कॉन्टैक्ट नंबर आ रहा होगा और कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना, ताकि आपको रेट का एक आइडिया हो जाएगा। ये देखें जी माशाल्लाह से इसका और आगे वाले का जो है जोड़ा बन सकता है माशाल्लाह से। इसका और एक आगे जो बना हुआ है पूरा देखें गोले मूले देखें माशाल्लाह से। अब यहाँ पे खुली भी आ जाएगी तो जगह अच्छी हो जाएगी। अली भाई किस का बोला था जोड़ा दूँ? एक तो मैं कह रहा हूँ इसका और एक इस वाले का जोड़ा तो बन गया है ना भाई, एक जोड़ा ये बन गया भाई, दोनों वाइट का माशाल्लाह से सिंग मुंडा है माशाल्लाह। और दो कौन से हैं लास्ट में जो बने हुए? एक लास्ट और एक वाला लास्ट। अच्छा और एक इन दोनों का कह रहे थे ना, एक इसका और एक इसका भी जोड़ा बन गया भाई माशाल्लाह से। ये बच्चा बहुत प्यारा है, नाव झलर में बेहतरीन बच्चा है। तो खड़ा करो ज़रा, मैं एक बच्चा आपको खड़ा करके दिखाऊं भाई माशाल्लाह जी माशाल्लाह, क्या बात है, फुल ऑसम बेहतरीन माशाल्लाह भी माशाल्लाह। ये चेक करें नाव जालर में, अब अरेंज दुनिया का भले छोड़, 2-3 बच्चे भारी हैं माशाल्लाह जी माशाल्लाह हैं। नहीं काफ़ी वो माल भी अच्छा है, अगर प्रोग्रेस होगी ना और अच्छा हो जाएगा माशाल्लाह से। बच्चे सारे प्रिंट वाले हैं माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, क्या बात है। बाबा मानी चेक करें जी माशाल्लाह, क्या बात है। चेक नीचे बैठा है बीच में। बाकी अपना बरामन आ गया, बरामन माशाल्लाह से भाई V8। बा गुस्सा तो नहीं करो यार, V8 नहीं करेगा गुस्सा। अरे उठ रहा है ना यार, उठाना नहीं चाह रहा मैं इसको, उठ गया। चलो उठ गया तो थोड़ा दिखा भी रहे माशाल्लाह भाई माशाल्लाह, क्या बात है भाई, बहुत बेहतरीन। क्या है जुबैर भाई ये V8 बराबर भाई माशाल्लाह, क्या बात है भाई V8 बराबर। ये चेक करो जी माशाल्लाह, नाव चला बेहतरीन बच्चे की, बहुत औसम माशाल्लाह। अब एक पार्टी आके कहती है इसको क्यों बेच रहे हो आप, इसको तो फार्म पे रखो माशाल्लाह से। का तो बच्चा ही जो है 12-13 लाख रुपए का है माशाल्लाह माशाल्लाह। है भाई ऐसे ही ना अपना, क्या कह रही थी पार्टी, इसका क्या कह रही थी, इसका बरामन का? हाँ तो रखने वाला बच्चा है, अभी निकलेगा ना बच्चा, खुलेगा। हाँ अभी खुलेगा माशाल्लाह, और जब खुलेगा ना ये ओए होए देखने वाला होगा फिर, नहीं जी हाँ माशाल्लाह से भाई माशाल्लाह। चलें भाई वीडियो को एंड करते हैं, फिर जो है नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मुलाकात होगी। जब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें, और वीडियो एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारा जो पोस्टर बाहर लगा हुआ था वो बेचारा शहीद हो गया, अब कल इंशाल्लाह पॉल बैनर भी आ जाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में रखें। अस्सलाम वालेकुम। Drop!